डायबिटीज़ के लिए, स्नोरिंग के लिए, स्लीप एपनिया के लिए, थायराइड के लिए, स्पाइन के लिए एक साथ। हाँ, जिनको डबल चिन ट्रिपल चिन है उनके लिए भी है मंडूकासन, जो कि हमारी डायबिटीज़ के लिए अच्छा है। मन में काउंटिंग करेंगे, अंगूठे अंदर करने हैं 8 to 1, और दूसरा करेंगे कैमल पोज बनाएंगे, हाफ कैमल पोज और फिर कैमल पोज। कैमल पोज के साथ हम माउथ ओपन क्लोज करेंगे। ये हो गया कैमल पोज। हाफ वाला ऐसे। बेनिफिट ये होगा कि हमारी नेक की एक्सरसाइज होगी, नेक मसल्स स्ट्रेंथन होंगे, टाइट होंगे, तो हमारी स्नोरिंग, खराटे आने की प्रॉब्लम, स्लीप एपनिया की प्रॉब्लम ठीक होगी। नेक की मूवमेंट से इधर ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा, जिससे हमारी थायराइड को ज़्यादा ब्लड मिलेगा, थायराइड एक्टिव होगी। और जैसे हम पीछे कैमल पोज में बेंड करेंगे, हमारा स्पाइन भी हेल्दी हो जाएगा। करिएगा और कमेंट्स में बताइएगा कैसी लगी। भारत में हमारे 120 से अधिक हॉस्पिटल, क्लिनिक व डे केयर सेंटर्स हैं, जहां 900 से अधिक डॉक्टर्स नेचुरल तरीकों से कैंसर, किडनी, लिवर व हार्ट जैसी अन्य बीमारियों को रिवर्स करना सिखाते हैं।